अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अर्ज़ गुजारिश ये है कि इमरजेंसी में ये वीडियो बनाना पड़ा, खुसूसन आजकल का मौसम ऐसा हो गया है, हर तरफ खांसी, ना सिगरेट पीते ना गुटखा खाते, मगर खांसी में पूरे लोग मुब्तला है। अब ऐसे वक्त क्या करना चाहिए? अपने सोते वक्त एक 4-5 बादाम तवे पे नमक लगा के भून लेना, भून के चाव लेना। चाव लेने के बाद अजवान दूध में डाल के गरम करना। दूध अच्छा गरम करने के बाद गरम गरम एक गिलास दूध पी लेना, वही अजवान चाटते हुए सो जाना। इंशाल्लाह ऐसी 3 दिन करेंगे तो शफा पाएंगे। बेशक ये इमरजेंसी था, इस वास्ते बनाया। आप लोगों से गुजारिश है ये अमल करिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।